ये मीठी अभी जेम्स खाएगी और रेनबो भी खा लेगा। मीठी मीठी जेम्स खाओगी? अरे चोच मैं खिलाऊंगी। मैं ये ले खाओ। छोड़ दो छोड़ दो। और अरे बब्बू आंटी खिला पाएंगी। पता नहीं उसको पसंद आएगा। रेनबो तुम खाओ। खा रही है। अरे वाह उसको दो, रेनबो दे दे। लाल था ना वो, रेड बोलो। गिरा दिया उसने। अब रेनबो को खाना होगा तो वो खा लेगा। नहीं नहीं आदत खाएगी है। खाएगी टेस्ट लग रहा होगा उसको। अच्छी अच्छी चीज नहीं है, ये जल्दी रेनबो खा लो। दूसरे मीठा नहीं लगा है। गन्ना तो गन्ना जैसे छील के दे जाओ और छील छील। अब देखो उसको। ले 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 रेनबो खा। मैं भी रेनबो को सारी की रेनबो खा रहा है। रेनबो खाई, मीठी खा रही। रेनबो खा रहा। अब मीठी छीनना मत, ठीक है? बदमाशी मत करना।